हेलो बच्चों, तो कैसे आप सब। अरे बच्चों देखो देखो, अरे यहाँ पर तो बहुत सारे खिलौने बिखरे पड़े हैं। चलो चलो चलो, हम तो इनको इस टोकरी में डालेंगे। अरे वाह, देखो बच्चों कितने बड़े वाली टोकरी है। चलो चलो, इसको एक एक करके टोकरी में डालेंगे। ये देखो, अरे वाह, जेसीबी को डालेंगे टोकरी के अंदर। अरे ये देखो, ताजे ताजे फ्रूट्स भी पड़े हैं यहाँ पर। चलो इनको भी अंदर डालेंगे। अरे वाह, ये देखो, अरे कार भी मिली है। अरे बहुत बढ़िया वाली कार है। अरे चलती भी है क्या ये। चलो इसको चला के देखें। अरे वाह, ये देखो बच्चों, ओहो ये तो चलने वाली कार है। चलो इसको भी अंदर डालेंगे। अरे वाह, ये देखो एक ट्रक मिला है लंबे वाला। चलो इसको भी इसके अंदर डालेंगे। अरे वाह, ये देखो बच्चों, अरे छोटी कार मिली है। ये कितनी प्यारी है। चलो चलो चलो, इसको भी हम अपनी टोकरी में डालेंगे। अरे देखो देखो देखो, यहाँ पर तो तीनों दोस्त इकट्ठे बैठे हैं। अरे ये देखो अपनी कार के साथ। अरे वाह बच्चों, ये देखो, अरे ट्रैक्टर का रिमोट भी मिला है मुझे तो। वाह, इसके साथ तो मैं ट्रैक्टर चलाऊंगा। चलो इसको भी मैं रख देता हूँ यहाँ पे। अरे ये देखो, अरे गाय भी खड़ी है यहाँ पे। चलो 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 चलो, गाय को भी इसके अंदर रख देते हैं। अरे देखो देखो, गाय को भी रख दिया है बच्चों। अरे वाह बच्चों, बहुत बढ़िया वाला एरोप्लेन है। चलो चलो, इसको भी इसके अंदर रख देते हैं। अरे वाह, और ये देखो बच्चों, अरे छोटी सी ट्रेन मिली है, कितने प्यारी वाली। इसको भी इसके अंदर रखेंगे। ओहो, अरे वाह बच्चों देखो, एक जीप मिली है। चलो ये भी टोकरी में आ जाएगी। अरे और क्या है इसके अंदर। अरे देखो, यहाँ पर तो एक रेड वाली कार मिली है। ये भी प्यारी कार है। ओहो, मछली पड़ी है यहाँ पर। चलो चलो चलो, मछली को अंदर डालते हैं। अरे देखो देखो देखो, ज़मीन पर चलने वाली मछली है बच्चों। और क्या है, अरे वाह ये देखो, अरे केक बनाने वाली मशीन भी मिल चुकी है। चलो चलो, इसको भी इसके अंदर डालेंगे। अरे वाह, ये देखो चिंटू की ग्रीन वाली कार। चलो चलो चिंटू, हमें दे दो ये वाली कार तो। अरे देखो, हमारी टोकरी तो फुल हो चुकी है बच्चों। तो चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके, बाय बाय।